हुआ ये खुलासा कोई और नहीं अमेरिकी मीडिया आउटलेट वाशिंगटन पोस्ट ने किया है सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि किस तरह से ट्विटर फेसबुक यूट्यूब पर मोदी सरकार ने हुकुम चलाया डंडा चलाया तो वीडियो को बिना स्किप करें अंत तक देखिएगा क्योंकि ये वीडियो लोकतंत्र को किस तरह से देश में खत्म किया जा रहा है उसका जीता जागता उदाहरण है तो वीडियो को स्किप मत करें अंत तक समय लेकर के जरूर देखें। अमेरिकी मीडिया आउटलेट ने भारत में सोशल मीडिया की आजादी को लेकर के एक रिपोर्ट छापी है बकायदा पोस्ट पोस्ट का ये पोस्ट जो है सोशल मीडिया पर वायरल है वॉशिंगटन पोस्ट ने दावा किया है कि सालों से अमेरिकी टेक्नोलॉजी कंपनियों के पदाधिकारियों और भारतीय अधिकारियों के बीच हर दूसरे हफ्ते एक मीटिंग होती थी अखबार के मुताबिक मोदी सरकार के अधिकारी तय करते थे कि ट्विटर फेसबुक और यूट्यूब पर क्या जाएगा क्या नहीं जाएगा दोस्तों ये बड़ा खुलासा है और ये गंभीर आरोप खूब तरह से दोस्तों वॉशिंगटन पोस्ट ने रिपोर्ट छापी कि हाउ इंडिया टैम्प्ड ट्विटर एंड सेट अ ग्लोबल स्टैंडर्ड फॉर ऑनलाइन सेंसरशिप माने कैसे भारत ने ट्विटर पर काबू पाया और ऑनलाइन सेंसरशिप के लिए वर्ल्ड सोशल मीडिया के लिए एजेंडा सेट किया गया सोशल मीडिया का इस्तेमाल बीजेपी सरकार द्वारा किया गया मतलब विपक्ष क्या बोलेगा क्या करेगा मीडिया क्या बोलेगी क्या करेगी क्या दिखाएगी जांच एजेंसियां किन पर कार्रवाई करेंगी कैसे करेगी अदालत क्या फैसला सुनाएगा जजेस का आदेश क्या होगा ये सब कुछ मोदी जी करना चाहते हैं यहां तक कि ट्विटर फेसबुक यूट्यूब सभी विदेशी कंपनी से और इन कंपनियों पर भी दबाव बनाया गया मोदी सरकार द्वारा हर महीने इनसे मीटिंग होती थी कि आपको करना क्या है यह हम आपको बताएंगे आपको क्या करना है आपके प्लेटफॉर्म पर क्या जाएगा क्या नहीं जाएगा यह मोदी सरकार तय करेगी आप नहीं इस रिपोर्ट के मुताबिक इन सीक्रेट मीटिंग्स को अनऑफिशियल रूप से जो है कि उनहत्तर ए बैठक कहा जाता था ये नाम भी आईटी एक्ट के सेक्शन 69 ए से आया है जो सरकार को विशेष परिस्थितियों में सूचनाओं को रोकने का अधिकार देता है इन बैठकों में भारत की सूचना प्रौद्योगिकी सुरक्षा और खुफिया जांच एजेंसियों के अफसर होते थे और वे सोशल मीडिया पोस्ट की एक लिस्ट देते थे जिन्हें वो हटाना चाहते थे ये कहते हुए कि इन पोस्ट से भारत की संप्रभुता और राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा है सबसे ज्यादा पोस्ट ट्विटर से थे फिर दो साल पहले इन मीटिंग में एक बड़ा बदलाव आया और तीखा हो गया और इसने नया मोड़ ले लिया अखबार का कहना है यानी वॉशिंगटन पोस्ट का कहना है कि मीटिंग्स में भारत सरकार का दखल बढ़ने लगा मैं भारत सरकार नहीं कहूंगी मैं कहूंगी मोदी सरकार क्योंकि ऐसी हरकत जो सरकार ने करी है या सरकार ने ट्विटर फेसबुक और और यूट्यूब पर जिस जिस तरह तरह के दबाव बनाए हैं की, की है इसके साथ भारत शब्द जोड़ना शायद आसान नहीं होगा और शायद मोदी सरकार मोदी का नाम जोड़ना ज्यादा सही रहेगा कि मोदी सरकार का दखल धीरे धीरे बढ़ने लगा पिछले दो साल में जो अफसर पहले कुछ ट्वीट हटाने के लिए कहते थे काउंस हटाने की बात करने लगे और एक दो नहीं सैकड़ों अकाउंट्स नए नियम बने ऐसे कि जो पदाधिकारी सरकार की मांगों को अस्वीकार कर देंगे उनकी मुखालिफत करेंगे उन्हें जेल का जोखिम में डाला जाएगा उन्हें जेल को जो है कि अपनाना पड़ेगा उन्हें सलाखों के पीछे डाला जाएगा उनकी कंपनियों को भारतीय बाजार में बंद किए जाने की धमकियां मिलने लगी सरकार की अधिकारियों की ओर से कंपनी के कर्मचारियों ने वॉशिंगटन पोस्ट को बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी की आलोचना वाली पोस्ट हटाने की मांगे बढ़ने लगी पोस्ट बड़ी टेक कंपनियों में में सबसे ज्यादा बदलाव जो है उन्होंने ट्विटर पर देखा एक समय दुनिया भर में सरकारों के दबाव से लड़ने वाली कंपनी ट्विटर ने घुटने टेक दिए मोदी सरकार के आगे रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी में सरकारी आदेश के बाद ट्विटर यूट्यूब ने नरेंद्र मोदी पर बनी बीबीसी डॉक्यूमेंट्री को हटाने पर मजबूर हो गया पड़ गया पीएम मोदी और उनके प्रशासन की आलोचना करने वाले पोस्ट और पत्रकारों के अकाउंट्स हटाए रिपोर्ट कहती है की एलॉन मास्क के कंपनी खरीदने से एक साल पहले ही प्लेटफॉर्म पर भारत सरकार की पकड़ मजबूत हो गई थी मास्क के आने के बाद अपेक्षा थी कि वे अभी व्यक्ति की आजादी के लिए लड़ेंगे लेकिन वो भी कुछ खास मजबूत साबित हुए नहीं वॉशिंगटन पोस्ट ने 50 से ज्यादा वर्तमान और पूर्व पदाधिकारियों के इंटरव्यू किए उन्होंने बताया कि कैसे सरकार ने नए नियमों के जरिए ट्विटर के प्रतिरोध को तोड़ा अमेरिका के एक पूर्व ट्विटर एक्सपर्ट जो है उन्होंने कहा कि भारत में जो कुछ हो रहा है उससे हर किसी को डर लगना चाहिए कि सूत्रों के मुताबिक भारतीय अधिकारी कहते थे कि यह उनका मिशन है बात ना मानने वाली विदेशी कंपनियों पर कानून सख्त किए जाए यानी हर तरह से भारत सरकार मोदी सरकार मैं कहूंगी मोदी सरकार हर तरह से सबको डराने धमकाने की कोशिश करने पर तुली हुई है जहां भी सरकार से सवाल पूछा जा रहा है जहां भी मोदी जी से सवाल पूछा जा रहा है उस जगह को या उस व्यक्ति को या उस प्लेटफॉर्म को तहस नहस निस्तनाबूद करने की कोशिश सरकार कर रही है विपक्ष को देख लीजिए विपक्ष मोदी से सवाल पूछने लगा विपक्ष मणिपुर पर आवाज उठाने लगा विपक्ष अडानी पर हमलावर नजर आया जब तक विपक्ष कमजोर रहा तब तक मोदी जी कुछ नहीं करते थे जैसे विपक्ष मजबूत हुआ जैसे विपक्ष तमाम मुद्दों पर चर्चा करने लगा और जनता उनकी बातें सुनने लगी तो तुरंत उन पर जो है ईडी की कार्रवाई ईडी की छापेमारी सीबीआई इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई वहीं अगर बात पत्रकारों की करें जैसे पत्रकार मोदी जी के खिलाफ या मोदी से सवाल या सरकार के उन कामकाज का उजागर करने पर तुले हुए हैं या उजागर करने की कोशिश कर रहे हैं सच के साथ खड़ा हैं तो है, है। है विदेशी कंपनी है, है, बड़े, -बड़े पर उनका जो डंडा चल रहा है उनका जितने भी चाहे यूट्यूब इंडिया हो चाहे ट्विटर इंडिया हो चाहे फेसबुक इंडिया हो हर जगह पर मोदी सरकार कब्जा पाने की कोशिश कर रही है यही कब्जा पाने की कोशिश वो न्यायालय पर भी करती है अब आप हमें कमेंट कर बताएं कि इस पूरे विषय को आप किस अंदाज में देखते